દાહોદ જિલ્લાના કરબાળા તાલુકાના નિમજ ગામે આવેલી એક અભ્યાસક્રમના વિદ્યાર્થીઓ છેલ્લા ઘણા સમયથી પીવાના પાણી અને રહેઠાણની અયોગ્ય સુવિધાઓનો સામનો કરી રહ્યા છે વિદ્યાર્થીઓને છેલ્લા બે ત્રણ દિવસથી પૂરતું પાણી મળતું નથી તેમને શાળાની ત્રણ માલની ઈમારત સુધી ટેન્કર જાતે પાણી ભરવા માટે મજબૂર થવું પડે છે વાલીઓની રજૂઆતો બાદ તેમાં થોડો ઘણો સુધારો થયો છે આવા આરોપ લગાવવામાં આવ્યા છે વિદ્યાર્થીઓ દ્વારા ત્યારે વિદ્યાર્થીઓએ અમારી માંગે પૂરી કરોના નારા સાથે કેમ્પસ બહાર આવીને અભ્યાસ પણ રોકી દીધો છે આ હડતાલની જાણ થતા જ

બાળકોના શિક્ષણ ઉપર પણ ગંભીર અસર પહોંચી શકે તેમ છે શું અમે અહીંયા સાત વર્ષથી ભણીએ છીએ પણ કોઈ પણ પ્રોબ્લેમનું સોલ્યુશન અહીંયા થયું નથી જેમ કે પાણીની ભણવાની પછી રહેવાની સમસ્યા પણ બહુ છે અમે સ્કૂલ બિલ્ડિંગમાં રહીએ છીએ હમણાં અત્યારે ખુદનું કેમ્પસ જ નથી અહીંયા हम ये हमारा गरबाड़ा में अभ्यास करते हैं 2019 से आज तक हमारे स्कूल चल रहे हैं लेकिन हम जे कैंपस में रह रहे हैं आज तक हमारी खुद की स्कूल बिल्डिंग नहीं बनी है ताकि हम कहना चाहते हैं कि जो जो भी ये लाइव देखते हैं उनको पता चलना चाहिए कि ये हमारे गरबाड़ा में आज तक स्कूल बिल्डिंग नहीं बनी है हमारी डिमांड है कि हमारे स्कूल बिल्डिंग जल्दी बन जाए जितना हो सके उतना और जो लड़कियाँ होती है जे कैंपस में रहती है वो भी स्कूल बिल्डिंग में थर्ड फ्लोर पर और वहाँ पर पानी नहीं आता है इसलिए सुबह सुबह में लड़कियाँ नीचे से पानी ले जाती है और जो सिक्स स्टैंडर्ड वाली बच्चियाँ हैं उन लोगों को काफी समस्या का सामना करना पड़ता है क्योंकि वो ले नहीं जा सकते ऊपर तक धन्यवाद मैं ये हमारे से कक्षा बारहवीं की, की छात्रा हूँ मैं ये बोलना चाहती हूँ यहाँ इतनी सारी समस्या है वे भी सात सालों से कम दो सालों से डेढ़ महीने से नहीं है पूरे सात सालों से यहाँ खुद का कैंपस नहीं है खुद का इंस्टीट्यूशन नहीं है कुछ भी नहीं है इन सारी समस्या का समाधान कौन करेगा सरकार तो सुनती ही नहीं है आगे भी स्ट्राइक की थी यह दूसरी तीसरी बार हो रहा है फिर भी समाधान नहीं हो रहा है कौन करेगा इसका समाधान ना ही प्रधानाचार्य महोदय कर सकते हैं ना ही कोई और कर सकता है ना ही टीचर कर सकते हैं तो कौन करेगा हमें पी एस आर ऐसी मिलवाया जाए और हमारी सख्त डिमांड है कि हमें उनके मिलाया जाए और हम उनके सामने हमारी डिमांड रखे और वो हमारी डिमांड पूरी करे हमारी कितनी सारी डिमांड है यहाँ रहने की सुविधा नहीं है पानी की सुविधा नहीं है कुछ भी नहीं है यहाँ पे कैसे हम आगे बढ़ेंगे पढ़ेंगे सर बोलते है की हमें अपना भारत विकसित करना है की कैसे करेंगे हम यहाँ इतनी सारी समस्या का समाधान करते करते इतने तक बारहवीं कक्षा तक मैंने तो सात साल निकाल दिए इधर मेरे साथ मेरे दोस्त भी है हमने आगे भी स्ट्राइक किया था लेकिन कुछ नहीं हुआ कैसे इस, इन सारी समस्या का समाधान हमें मिलेगा आपकी क्या मांग है अभी हमारी मांग है कि इन सारी समस्या का समाधान किया जाए और सब सब जल्दी से जल्दी इन सारी समस्या का समाधान मिले हमें स्मार्ट बोर्ड मिले हमें सारी सुविधा उपलब्ध कराई जाए